चलिए इसको अभी फटाफट खोलते हैं और दिखाते हैं इसके अंदर है क्या। हमको तो लग रहा था कम जोर दे देगा ये, लेकिन फिर भी सही दिया है। तो ये है और ये है, तो इसको हम पहले इसके अंदर डाल देंगे, फिर डालेंगे इसको। अब इसको सो गाइस अब इसको हम टाइट कर देंगे। ये अब मामला पूरा रेडी है। अब चलते हैं इसको नीचे लेके बाइक के पास। अब बाइक की चाबी अभी हम चलते हैं और ये बाइक में लगाने के लिए लाए थे, लेकिन पता नहीं फिट होगा भी कि नहीं। चलिए ये देख सकते हैं हमारा बाइक रेडी है। इसे ट्राई करते हैं कि अगर सेट हो जाए तो बहुत मज़ा आ जाएगा। अभी ये गाड़ी को राइड करके दिखाएंगे चलते हुए हमें कैसा वीडियो बनता है। चलिए चेक करते हैं।
गाइस, ये वीडियो आपको कैसा लगा? अच्छा लगा तो लाइक करिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।